दोस्तों, ये है पाकिस्तान का गुस्सैल बैल और ये है इंडिया का बहादुर देसी बैल। इन दोनों बैलों के बीच खीरे खाने का कंपटीशन होने वाला है। पाकिस्तान वाले कहते हैं हमारा बैल फुर्तीला है, हमारा बैल जीतेगा, तो इंडिया वाले मुस्कुराकर जवाब देते हैं कि हमारा बैल नंबर 1 है, हमारा बैल जीतेगा। फिर एक बड़े ट्रक में गांव से खीरे भरकर लाए जा रहे हैं। कंपटीशन शुरू होते ही दोनों बैल जल्दी जल्दी खीरे खाने लगते हैं, लेकिन ये दोनों बैल खीरे खाते खाते थक जाते हैं। तो अब विनर वोट से डिसाइड होगा। पाकिस्तान वाले अपने बैल को जिताने के लिए कमेंट करेंगे और इंडिया वाले अपने बैल को जिताने के लिए लाइक सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं किसमें